एक नई कहानी आपके सामने लेकर आए हैं। दी थ्री स्नाइस मतलब 3 छींकें। दी थ्री स्नाइस, स्नाइस मतलब छींकना। ये चढ़ा हुआ है, पेड़ काट रहा है। दी नाना दी फार्मर मतलब नाना किसान था। क्लेम्ड अप ए ट्री टू कट सम वुड फॉर हिज किचन। वो अपनी किचन के लिए लकड़ी काटने पेड़ पर चढ़ गया। हिज डोंकी हु वाज स्टडिंग बिलो क्लोज हिज आईज एंड वेंट टू स्लीप। उसका जो गधा था खड़ा, स्टैंडिंग मतलब खड़े होके, बिलो अपना आंखें बंद करके, आईज क्लोज आईज, वेंट टू स्लीप, सो गया। जस्ट देन ए स्ट्रेंजर ऑन हॉर्स बैक हैपन टू पास बाय। जस्ट ही मतलब तुरंत ही, एक अजनबी, स्ट्रेंजर मतलब अजनबी, ऑन हॉर्स बैक घोड़े की पीठ पर बैठ के उस तरफ से गुजरा। आप इधर आ जाते हैं। हे देयर, हे देयर क्राइड दी स्ट्रेंजर। अजनबी चिल्लाया। हैव यू एवर सॉफ्ट वुड बिफोर। हैव यू एवर सॉफ्ट वुड बिफोर। क्या आपने पहले कभी लकड़ी नहीं काटी है? सॉफ्ट मतलब काटना। वाई इफ यू ऑल दी वुड आई हैव सॉफ्ट इन माई लाइफ वाज ग्रेटेड टुगेदर। वाई इफ ऑल दी वुड आई हैव सॉफ्ट इन माई लाइफ वाज गैदर्ड टुगेदर। वाई यदि, इफ ऑल दी वुड, इफ ऑल दी वुड जितनी भी लकड़ियाँ काटी है, आई हैव सॉफ्ट इन माई लाइफ जितनी भी अपनी जीवन में लकड़ियाँ काटी है जितनी भी, इट वुड मेक ए फाइन फॉरेस्ट, इट वुड मेक ए फाइन फॉरेस्ट, इससे एक जंगल बनेगा। किसने कहा? वुड कटर ने। नाना, नाना सॉर्टेड बैक, नाना सॉर्टेड बैक, सॉर्टेड मतलब चिल्लाना। नाना सॉर्टेड बैक चिल्लाकर कहा। वन वुडेंट थिंक सो, वन वुडेंट, वन वुडेंट थिंक सो, एक बार तो मैंने नहीं सोचा, एक बार मैंने नहीं सोचा। सेड दी स्ट्रेंजर, मतलब अजनबी ने कहा। वाई नॉट क्यों नहीं, वाई नॉट क्यों नहीं, डिमांडेड नाना, डिमांडेड नाना, नाना ने मांगा की, नाना ने मना की। बिकॉज वेन यू हैव सॉल्व्ड, वेन यू हैव सॉल्व्ड, बिकॉज वेन यू हैव सॉल्व्ड थ्रू दैट ब्रांच ऑन विच यू आर सिटिंग। क्योंकि आप जिस शाखा पे बैठे हुए हैं, आप जिस शाखा पे बैठे हुए हैं, आप जिस शाखा को काट रहे हैं, आप जिस शाखा को काट दिया है, जिस पर आप चढ़े हुए हैं, जिस पर आप चढ़े हुए हैं, बोथ यू एंड दी ब्रांच विल फील टू दिस ग्राउंड। बोथ यू एंड दी ब्रांच विल फील टू दिस ग्राउंड। तुम दोनों उस शाखा के साथ जमीन पे गिर जाओगे। वी वी ऑफ विथ यू, वी ऑफ विथ, वी ऑफ विथ यू स्ट्रेंजर सेड नाना, वी ऑफ विथ यू स्ट्रेंजर, वी विथ यू स्ट्रेंजर सेड दी नाना। आपके साथ जाऊँ, स्ट्रेंजर ने नाना से कहा। आई कैन सी दैट यू नो नथिंग अबाउट सुइंग वुड, है आई कैन सी दैट यू नो नथिंग अबाउट सुइंग वुड। आई कैन सी दैट मैं देख सकता हूँ, यू कैन नथिंग अबाउट तुम्हें लकड़ी काटने के बारे में नहीं पता, सुइंग वुड तुम्हें लकड़ी काटने के बारे में नहीं पता। सो सो दी स्ट्रेंजर्स वेंट ऑफ, सो दी, सो दी स्ट्रेंजर्स वेंट ऑफ, तो अजनबी चला गया। एंड नाना वेंट ऑन सोइंग, एंड नाना वेंट ऑन सोइंग, एंड नाना वेंट ऑन सोइंग, और नाना काटता रहा। प्रेजेंटली देयर वाज ए ट्रबल क्रैश, प्रेजेंटली देयर वाज ए ट्रबल क्रैश, एंड प्रेजेंटली देयर वाज ए ट्रबल क्रैश, और तुरंत ही वह मुसीबत से गिर गया। एंड बोथ ही, ट्रबल मतलब मुसीबत, क्रैश मतलब गिरना। एंड बोथ ही एंड दी
ब्रांच फील टू दिस ग्राउंड, और दोनों वह शाखा के साथ जमीन पे गिर पड़े। नाना पिक्ड अप हिमसेल्फ अप, नाना पिक्ड हिमसेल्फ अप, नाना पिक्ड अप हिमसेल्फ, नाना ने खुद को उठाया। एंड व्हेन ही हैड रोब्ड all his bruises and found that his back was not broken. And when he had robbed all his bruises and found that his back was not broken. When or and when he had robbed, और जब उसके सारे घाव, रोबोड मतलब घाव, मिट गए, ऑल हीज ब्रोसलेस, घाव मिट गए, एंड फाउंड, उसने देखा, उसने पाया, दैट हीज बैक वाज नॉट ब्रोकन, उसकी पीठ की हड्डी नहीं टूटी है। ही रिकॉल्ड दी स्ट्रेंजर्स वर्ड्स, ही रिकॉल्ड दी स्ट्रेंजर वर्ड, उसको अजनबी की बात याद आई। श्योरली दैट वाज ए वंडरफुल मैन, सही में वह आदमी बहुत अच्छा आदमी था। वंडरफुल मतलब बहुत अच्छा, मैन मतलब आदमी। ही थॉट, उसके दिमाग में ख्याल आया। फॉर ही told me that he branch and I would feel to this ground. For he told, उसने कहा, मैं, me मतलब मैं, that he branch and branch मतलब उस लकड़ी का मतलब ठाल, and I would feel to this ground, और मैं उस शाखा पर से ज़मीन पे गिर जाऊंगा, ठाल पर से। and so was did, और हमने वैसा ही किया। He must know all about the future. He must know all about the futures. उसे फ्यूचर के बारे में सब पता होना चाहिए। Will go after him and ask him a thing or two. I will go after him, और मैं जाऊंगा, and ask him a thing or two, मैं उसे एक दो बातें पूछूंगा। So Nana got on his donkey. So Nana got on his donkey. So Nana got on his donkey. तो नाना अपने गधे पर चढ़ गया। Got his donkey, चढ़ गया अपने गधे पर। And why they went after these strangers. And why they went after the strangers. And why they went after the stranger, और वह स्ट्रेंजर के पीछे चले गए। Presently they come to a turn in the road. Presently वह तुरंत, come, turn to the road, वो उस रोड की तरफ चला गया। एंड देयर वाज दीज स्ट्रेंजर्स, एंड देयर वाज द स्ट्रेंजर, और वहाँ अजनबी था। एम्बिलिंग अलॉन्ग ऑन हिज हॉर्स, एम्बिलिंग अलॉन्ग ऑन हिज हॉर्स, अपने घोड़े पे टहलते हुए। जस्ट एज थॉट नथिंग एंड हैपेंड, just as horse nothing and happen, just as thought nothing and happened, जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो। हो देयर, हेलो देयर, नमस्ते। cried नाना, चिल्ला कर कहा। what is it, क्या बात है। what is it, क्या है। सेट दी स्ट्रेंजर, अजनबी ने कहा। स्टॉप हिज हॉर्स, उसने घोड़ा रोक दिया।